सत श्री अकाल जी, की हाल चाल है सारिया का। एक बार फिर हाजिर हो लैके एक हो नवी वीडियो। सो अज पहुँचे हुए हैं जी गुराया, इतने अपने भाजी हुनी है एज ए फ्रेंड ही ने, जिन्होंने काम नवा स्टार्ट किया है जर्मन गड्डिया के मेनटेनेंस का। सो मैं उन्होंने भी मिलावगा। सो वो तुम सामने देख रहे हो, यह हाईवे है फगवाड़े तो लुधियाने वाला, इधरों फगवाड़ा है तो इधरों सारा ये हाईवे है। थोड़ी कोठियाँ जरूर मोहरे ने। सो ये हाईवे तो नहर आती है, तो नहर के नाल ही इन्होंने अपना काम शुरू किया है जी। तो मेरे नाल ने सुखा भाजी जेडे कि डील्स करते हैं जर्मन गड्डिया की मेनटेनेंस की। सो दस दईए भाजी की थोड़ी बैकग्राउंड, तो इन्होंने पहला वॉक्सवैगन के काम किया हो। सो वॉक्सवैगन के सर्टिफाइड जेडे टैक्नीशियन ने, उस तो बाद इन्होंने अपनी वर्कशॉप भी खोली सी। मैं वीडियो भी मैनशन कर दूंगा, ईवन कि तुसी इत्थे आई बटन ते क्लिक कर दई हो। सो इन्हां कोलों मैं स्पॉयलर लगवाया सीगा गड्डी दे, अपनी गड्डी ते आई थिंक 2 या 3 साल हो गए ने। सो बैकग्राउंड इत्थों दी गुराया तो ही बिलोंग करते ने, ते ओ कुछ रीजनस करके इन्होंने बंद करती सीगी, ते इत्थे हुण दोबारा इन्होंने स्टार्टअप किया यही स्पैशली जर्मन गड्डिया की मेनटेनेंस का। सो सत श्री अकाल भाजी, की हाल चाल है जी। हाँ जी, सत श्री अकाल भाजी सारिआं नूं। ते जिद्दां कि दस दईए अपनी वर्कशॉप सीगी पहलां हुशियारपुर, तो वो जिहड़ी सीगी जगह रेंट ते सीगी, उह ते वो जिहड़ी जगह सीगी उहदे विच हॉस्पिटल लगे बनाउण, उह जे ओनर सीगे जिहड़े ना उत्थे दे जगह ते, ते इस कारण वो आपां वर्कशॉप जिहड़ी छड्ड दित्ती। ते हुण आपां इत्थे गुराया दे विच, मेरा पिंड भी लागे ही इत्थे, ते इस करके फिर हुण आपां इत्थे शुरू कीता आ। सो गल करिए भाजी जिहड़े एक्सपीरियंस दी, ਤੁਸੀਂ ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਸੀ, ਕਿੰਨੇ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੰਮ ਕੀਤੇ ਨੂੰ? ਭਾਜੀ ਮੈਨੂੰ, ਮੈਂ 2011 ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੀਗਾ ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਲਾਸਟ ਮੈਂ 2017 ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਛੱਡ ਕੇ ਫਿਰ ਮੈਂ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ ਵੋਲਵੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਰਿਹਾ ਲੁਧਿਆਣੇ, ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਟਾਈਮ 1-2 ਸਾਲ ਫਿਰ ਮੈਂ ਹੁੰਡਾਈ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲਾਏ। ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਵਰਕਸ਼ਾਪ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ, ਅਤੇ ਹੁਣ ਦੁਬਾਰਾ ਫਿਰ ਅਸੀਂ ਨਵਾਂ ਸੈਟਅਪ ਇੱਥੇ ਕੀਤਾ ਆ ਗੁਰਾਇਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਸੋ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਇਹ ਤਾਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਰਮਨ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਡੀਆਂ, ਯੂਰੋਪੀਅਨਸ ਕਾਰ ਮੋਸਟਲੀ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਹੈਗਾ ਆ? ਹਾਂਜੀ, ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਕੀਤਾ ਜਿੱਦਾਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਆ ਸਿਰਫ ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਸਕੌਡਾ ਆਡੀ, ਇਸ ਦੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਅਸੀਂ ਕੰਮ ਕੀਤਾ ਆ, ਹੋਰ ਕਾਰ ਦਾ ਅਸੀਂ ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ ਹੈ ਜੀ ਨਵਾਂ ਸਟਾਰਟਅਪ, ਅਤੇ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰੂੰਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜੇ ਕਿਸੇ ਕੋਲ ਵੀ ਜਰਮਨ ਕਾਰ ਹੈਗੀ ਆ, ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਥੋੜ੍ਹੀ ਉਸਦੀ ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਤੋਂ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਹੋ ਕੰਪਨੀ ਦੀ ਹਾਈ ਕੋਸਟ ਤੋਂ, ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲੋਂ ਸਰਵਿਸ ਕਰਵਾ ਸਕਦੇ ਹੋ। ਹਜੇ ਸਟਾਰਟਅਪ ਹੈ, ਅਤੇ ਪਰ ਇੱਦਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈ ਕਿ ਮਤਲਬ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਕੰਪਲੇਂਟ ਆਏਗੀ, ਕੰਮ ਪੂਰਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵੀ ਓਕੇ ਆ, ਈਵਨ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਰਵਾਈ ਹੈ। ਸੋ ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜੀ ਮੇਰੀ ਗੱਡੀ ਦੀ ਸਰਵਿਸ ਹੋਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਆਈ ਬਟਨ 'ਤੇ ਵੀਡੀਓ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰੂੰਗਾ, ਤੁਸੀਂ ਉਸ 'ਤੇ ਕਲਿੱਕ ਕਰਕੇ ਦੇਖ ਲਈਓ, ਸਰਵਿਸ ਵੀ ਮੇਰੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਹੋਈ ਹੈ। ਸੋ ਇੱਕ ਨਵੇਂ ਸਟਾਰਟਅਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਅੱਗੇ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਦਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਇਹਨਾਂ ਕੋਲ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰਕੇ ਦੇਖੋ, ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਗੱਡੀ ਦੀ ਤੁਸੀਂ ਸਰਵਿਸ ਕਰਵਾਓ। ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਵੀ ਗੱਲ ਜਿੱਦਾਂ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਜਿੱਦਾਂ ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਸਟ ਬਹੁਤ ਆ ਇਹਦੀ ਸਰਵਿਸ ਦੀ, 12-13 ਹਜ਼ਾਰ ਦੀ ਕੋਸਟ ਆ, ਅਤੇ ਆਪਣੇ ਕੋਲ ਜਿਹੜਾ ਇਹਦੇ 6,000 ਰੁਪਈਆ ਸਰਵਿਸ ਦੀ ਕੋਸਟ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਰੋਂ ਹੀ ਫਿਲਟਰ, ਏਅਰ ਫਿਲਟਰ, ਆਇਲ ਫਿਲਟਰ, ਡੀਜ਼ਲ ਫਿਲਟਰ, ਏਸੀ ਫਿਲਟਰ, ਸਾਰੇ ਫਿਲਟਰ ਚਾਰੋਂ ਦੇ ਚਾਰੋਂ ਫਿਲਟਰ ਜੈਨੂਇਨ ਕੰਪਨੀ ਵਾਲੇ ਪਾ ਕੇ ਵਿਦ ਇੰਜਨ ਆਇਲ ਲੇਬਰ ਇੰਕਲੂਡ, 6,000 ਰੁਪਈਆ ਤੁਹਾਡਾ ਸਰਵਿਸ ਦੀ ਕੋਸਟ ਆਏਗੀ। ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਸਕੌਡਾ ਰੈਪਿਡ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਦੀ ਜਿਹੜੀ ਮਰਜ਼ੀ ਕਾਰ ਹੋਵੇ। ਸੋ ਇੱਕ ਇੱਥੇ ਡਾਊਟ ਕਲੀਅਰ ਕਰੋ, 6,000 ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਤੁਸੀਂ ਪੈਕੇਜ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਸਰਵਿਸ ਦਾ, ਹਾਂਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਵੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਰਟ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਈਵਨ ਕਿ ਡੀਜ਼ਲ ਫਿਲਟਰ ਜਿਹੜਾ ਹੋ ਗਿਆ ਜੀ, ਏਅਰ ਫਿਲਟਰ, ਉਹ ਜੈਨੂਇਨ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ? ਹਾਂਜੀ, ਫੁੱਲ 100% ਜੈਨੂਇਨ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਫੁੱਲੀ। ਅਤੇ ਜਿਹੜਾ ਸਿੰਥੈਟਿਕ, ਜਿਹੜਾ PSI ਗ੍ਰੇਟ ਆ, ਫੁੱਲੀ ਸਿੰਥੈਟਿਕ ਕੰਪਨੀ ਦਾ ਰੈਕਮੈਂਡ ਤੇਲ ਆ, 5W40, ਉਹ ਅਸੀਂ ਤੇਲ ਯੂਜ਼ ਕਰਦੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਜਨਰਲ ਮੇਨਟੇਨੈਂਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੇ ਪਾਰਟ ਯੂਜ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ VW ਦੇ, ਉਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਪੋਲੋ ਜਾਂ ਵੈਂਟੋ ਜਾਂ ਜੈਟਾ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਆ, ਸਾਰੇ ਪਾਰਟ ਆਪਣੇ ਕੋਲ 100% ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਦੇ ਹੀ ਆ ਓਰੀਜਨਲ। ਕੰਪਨੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਇਹੀ ਫਿਲਟਰ ਆਉਂਦੇ ਨੇ। ਕਈ ਵਾਰ ਕੀ ਹੁੰਦਾ, ਬਾਹਰੋਂ ਆਪਾਂ ਫਿਲਟਰ ਲੈਂਦੇ, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਲੋਗੋ ਵਗੈਰਾ ਤਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ, ਪਰ ਉਹਦੀ ਜਿਹੜੀ ਬਣਾਵਟ ਹੁੰਦੀ ਨਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਹੀ ਪਤਾ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਆ ਕਿ ਆਪਣਾ ਇਹ ਦੇਸੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਾਰਟ, ਅਤੇ ਇਹ ਵੋਕਸਵੈਗਨ ਦਾ 100%। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਪਾਰਟ ਨੂੰ ਕੰਪਨੀ ਜਾ ਕੇ ਵੀ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਇਹ ਪਾਰਟ ਓਰੀਜਨਲ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ। ਸੋ ਇੰਨੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸ਼ੋਰਟੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਦੀ ਕਿ ਕੰਪਨੀ ਤੋਂ ਤੁਸੀਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਲੂਮੈਕਸ ਦਾ ਹੀ ਆਉਂਦਾ ਫਿਲਟਰ, VW ਦਾ, ਇਹ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਪਾਰਟ ਕੋਈ ਵੀ ਕੰਪਨੀ ਜਾ ਕੇ ਚੈੱਕ ਕਰਾ ਸਕਦੇ ਆ। ਅਗਰ ਕੰਪਨੀ ਕਹਿ ਦੇਗੀ ਪਾਰਟ ਦੇਸੀ ਆ, ਤੁਸੀਂ 6,000 ਰੁਪਈਆ ਸਰਵਿਸ ਦਾ ਦੇ ਕੇ ਜਾਓਗੇ, ਅਤੇ 12,000 ਰੁਪਈਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੇ ਕਰਾਂਗੇ ਅਗਰ ਕੰਪਨੀ ਕਹਿ ਦੇਗੀ ਪਾਰਟ ਦੇਸੀ ਆ।
ठीक है जी। तो एक बार मैं तुम्हें कहूँगा ऑयल फिल्टर तो एसी फिल्टर भी दिखा दीए। ये ऑयल फिल्टर ही है? ये ऑयल फिल्टर वेंटो कार का ऑयल फिल्टर। सही है। और ये एसी फिल्टर फोलो थे। सो पार्ट तुहानू इत्थे भी सारे जेन्युइन मिलणगे। ईवन कि जे तुहाडे कोल अपना सोर्स हैगा कितों पार्ट अवेलेबल करवाउण दा तां तुसीं अपने भी लिया सकदे हो। ये तुहानू कल्ली जिहड़ी उसकी लेबर कॉस्ट है वह लगाणगे। तो बाकी एक बार हुण कार भी स्कैन करते हैं तो एक बार उहदा भी चैक कर लैंदे आ। सो इधर ये जिहड़ा इस दे ओबीडी कनैक्टर दे नाल ये टूल कनैक्ट हुंदा है। सो एक बार ये कनैक्ट करके इसकी गड्डी की स्कैनिंग भी करा लैंदे। वैसे मेरी गड्डी दे विच कोई प्रॉब्लम नहीं है, हजे रीसेंटली इसकी सर्विस हुई है। ईवन कि यह 2000 किलोमीटर भी नहीं चली होनी। सो एक बार इन्हां नाल आपां बह के तुहाडे नाल मैं वीडियो शेयर कर देना कि किदां गड्डी स्कैन हुंदी है। ये जिसनों तुसीं देख सकते हो इस नाल हुण एक बार गड्डी स्कैन करांगे। सो उपरों टाइप गड्डी दी यूरोपियन है, नीचे इसदे VW होना है स्कोडा या बाकी जिहड़ियां भी आंदियां है। सो VW करांगे ना? हाँ जी। सो हुण एक बार गड्डी स्कैन हो रही है सारी। ये थोड़ा ये टाइम लैंदी है प्रोसैस। सो ये अलग अलग मॉड्यूल होंगे ने, जिदा तुम देख सकते हो इंजन इलैक्ट्रॉनिक ब्रेक या बाकी जिन्हें भी ये मॉड्यूल ने सारिया की एक एक करके स्कैनिंग होंगी है। तो जो कोई एरर कोड हो उसते आ जाता है। सो बाकी भाई नहीं दसनगे ये देख सकते हैं जिदा कि रीड DTC तुम जो देखना है कि फॉल्ट कि रीड DTC जाके तुसी वो फॉल्ट जिहड़ा भी होया आ देखो हुण जिदा कि फॉल्ट इहदे विच आया EGR सेंसर ए सर्किट लो। सो मेरी गड्डी दे विच थोड़ी EGR दी प्रॉब्लम आ रही सी, जिहड़ा इसका वह स्विच मैं कह सकदा जिहड़ा लगता है वह कई बार लूज़ हो जाता है। तो जिस करके ये पैसिव दे विच आ जाता है इसका एरर जदों वायर कई बार हिल जाती है। सो एक एरर हुंदा है पैसिव जी जिहड़ा होवे मतलब उड़ जाता हो रिमूवेबल हो एक जो स्टैटिक है वो कि परमानेंट वो पार्ट ही खराब हो गया है। सो दो टाइप के एरर होंगे ने, इसकी वायर हिलगी होनी करके वो EGR की दिखा रहा है। तो बाकी जिमें कि आप फॉल्ट बाद क्लीयर कर सकते हैं। सो ये इतों फॉल्ट क्लीयर भी हो जाता है। सो मतलब ये टूल जो है कि गड्डी पूरी नूं स्कैन कर सकता है तो दस सकता है ना ये? हाँ जी। सो ये जो लॉन्च का स्कैनर आदि कीमत जी 1.5 to 2 lakh रुपया यदि कीमत आ टैप की। ठीक है, ये टूल दी स्पेसिफिक। हाँ जी। तो ये सारा ऑनलाइन भी फंक्शन है, कोई ऑनलाइन सीधी कोडिंग करनी है तुहानू कोई स्टीरियो वगैरह का सीधा कोड चाहिए ऑनलाइन आप डॉलर के नाल पैसे पे होंगे है तो वो सारी कोडिंग ऑनलाइन हो जाती है। सो जिहड़े आप फीचर भी एक्टिवेट किए जिदा मैं अपनी गड्डी दे विच सिंगल टैप वाला डोर अनलॉक या होर जिहड़ा नीडल स्वीपिंग सारा कुछ इस दे थ्रू हो जाता है। ईवन कि इस दे जिहड़े हॉर्न की इंडीकेशन है वो भी लॉक अनलॉक नाल ये इस तो एक्टिवेट डीएक्टिवेट हो जाते हैं। सो ये मोस्टली जिहड़ा टूल जिहड़ा यूज़ दे विच जनरल आता है तो यही टूल है वो इस दे थ्रू ही सारी गड्डी स्कैन हुंदी है। तो सर्विस जदों करदे आ तां उसकी जिहड़ी हिस्टरी है सर्विस रीसैट जिहड़ी हुंदी है 15,000 किलोमीटर वाली वो भी इस तो ही हुंदी है। सो मोस्ट ऑफ द टाइम्स यही टूल यूज़ हुंदा है। ईवन कि इन्हां कोल बाकी भी टूल है। सो अज वो भाजी हुणी घरे भुल्लिया ही ने। सो कितें नैक्सट टाइम मेरा गेड़ा वज्जा तां मैं वह भी दिखाऊंगा। तो बाकी तुसीं एक बारी भाजी नूं फॉलो करो। ईवन कि मैं तुहानूं इह कहूंगा काम कराने तो पहलां तुसीं भाजी नूं कंटैक्ट कर लो, तुसीं कोई भी डिटेल लैनी है गड्डी की जो भी तुहाडी गड्डी की प्रॉब्लम है तुसीं एक बार इन्हां नाल फोन पर अपना सॉर्ट आउट कर सकते हो। तो बाकी भाजी तुहानूं टाइम दे दूंगा तो तुसीं इत्थे आ के भी विजिट करके गड्डी अपनी मेनटेन करवा सकते हो, उसकी सर्विस वगैरह या जो कोई भी फॉल्ट आता है तुसीं इन्हां कोल दिखा सकते हो। सो जिदा पूरा एजेंसी के काम हों इदा ही इन्हों का होगा। बाकी हजे स्टार्टअप है, मैं तुहानू सारे नू एक बार कहूँगा कि सपोर्ट करो क्योंकि यही स्टेज होंगी है स्टार्टिंग दी, थोड़े टाइम कह लो औखा हों बट ताडे सपोर्ट ना ये सारा कुछ वधिया हो सकता है। सो यही मैं तुहानू सारे नू रिकमेंड करूँगा। तो जिहड़ा मैं अपनी गड्डी का काम कराऊंगा हुण नैक्सट टाइम मैं इन्हां को करवा के दिखाऊंगा तुहानूं। ईवन कि जिहड़ी हुण भी सर्विस होई है तो इन्होंने की सी ओह, बाकी हुण जिहड़ा भी अगे कोई इस गड्डी का काम होगा तो मैं वीडियो भी तुहाडे नाल आने वाले टाइम के मैं शेयर करूँगा इतों की काम दियाँ।
ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਤੁਹਾਡੀ ਸਪੋਰਟ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ। ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਵੀਡੀਓ ਲੈ ਕੇ ਮਿਲਦੇ ਰਹਾਂਗੇ। ਚੰਗਾ ਜੀ, ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।